So, hello everyone, this is Akshay here and welcome back to this Puri District of Day 100, 127. तो आज थोड़ा लेट हो गया यार. आज मैं आफ्टरनून वीडियो बना रहा हूँ. सैटरडे संडे था तो मैं सोचा मैं भी थोड़ा चीट डे बना लूँ. तो ठीक है यार, शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन को. देखते हैं आज के क्वेश्चन क्या है और लाइक हाउ मेनी वेज आर देयर टू डू दिस प्रॉब्लम. सो द क्वेश्चन नेम इज वैलिड कंप्रेस्ड स्ट्रिंग. And the question says that a special compression mechanism can arbitrarily delete zero or more characters and replace them with the deleted character count. Okay, so the number of characters you are deleting, you have to replace with the how many number of characters you deleted, right? Given two string s and t, whereas the normal string and t is a compression string, you have to say, you have to determine if the compressed string t is valid from the plain text string s or not, right? Input may, it's given geeks for geeks, and you have this t string as g7 g3s. So let's go back to the paint and see that what are the following things that they are saying, right? So let us write this string here, geeks for geeks, right? Let us index this string, let it 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12, right? And we have this another string as g, then you have to delete 7 characters, right? So let us traverse 7 times ahead, so it will be 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So for this they have written 7, then they have retrieved the same character, that is g, then they have deleted 3 times. So let's write 3, and then they have retrieved the same character s, right? So you have to say that if the number of characters you have deleted, and if you replace with the number of characters, right, then this is known as our CT, compression string, and this is known as the OT, that is original string. So the compression string is possible via this mechanism where you have to select some particular number of characters, replace them with the number of characters you deleted, right? If it is possible, if it is matching, then you have to say yes, or let's say return 0, or else if not possible, then you have to return 0. 0 means not possible, right? So yaar, ye question dekhte hi ekdam sabse brute force, jo main dekh ke hi bata pa raha hu ki isme kis question mein kya ho raha hai, ki main kuch ek do pointers le lo yaar. Main jaise is wale distance mein travel kar lo, right? तो जब भी कोई कैरेक्टर होगा, तो आई विल जस्ट कंपेयर इट विद इट्स कैरेक्टर अहेड, राइट? और जब भी वी विल गेट अ न्यूमेरिक वैल्यू, तो मैं उस नंबर को एक्सट्रैक्ट करूंगा, और मैं इस पॉइंट, लेट्स से मैं यहाँ पर था, राइट? तो लेट्स से माय जेथ पॉइंटर वाज दिस साइड, राइट? तो मैं नया नंबर में 7 मिला, राइट? तो आई विल ट्रेवर्स 7 टाइम्स अहेड, राइट? मैं इस नंबर का इस्तेमाल करके आई विल रेट से राइट जे जे इक्वल्स टू, एंड जे इक्वल्स टू वॉट, जे प्लस लेट्स से दिस नंबर एन, and I will traverse here and I will be at this pointer now, right? So it's, अगर ये 0 था तो I will be at this 0 plus 7, मैं 0 पे इंडेक्सिंग में हूँ, तो मैं 1 एक और ऐड कर लूँगा, राइट? j++ करके, सो इट विल बी 7 टाइम्स अहेड, मैं 0 प्लस 7 प्लस 1, दैट इज 8 हो जाएगा, और मैं फिर इसको इससे चेक कर लूँगा. सिमिलरली मैं 3 टाइम्स अहेड ट्रैवर्स करके फिर से चेक कर लूँगा, राइट? और वायलेशन कब होगी? वायलेशन तभी होगी कि जब मैं जितनी टाइम्स भी ट्रैवर्सल करके आगे आ रहा हूँ इस पॉइंट पे वायलेशन तभी होगा यार, कि जब ये दो कैरेक्टर मैच ना करें, और या फिर ये दो कैरेक्टर जब भी मैं ट्रैवल करके जा रहा हूँ वो मैच ना करे. तो ऐसा कोई भी केस होता है उससे रिटर्न 0. एक काफी सिंपल क्वेश्चन है यार. मे बी कोड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए. मैं जब कोड कर रहा था, मैं बस एक जगह फंसा था यार, बहुत. तो हमेशा मैं सिंगल डिजिट ट्रैवर्सल कर रहा था, बट मैं ये नहीं देख रहा था कि ये भी तो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि यहाँ पे 2 डिजिट हो जाए, राइट? तो उस केस में योर कोड शुड ट्रैवर्स 77 टाइम्स अहेड, नॉट कि 7 टाइम्स पहले चला और फिर अगले में फिर से 7 टाइम्स चला. इट शुड नॉट बी द केस, राइट? सो यू हैव टू हैंडल दैट केस. जब मैं कर रहा था यहाँ मैं बहुत फंसा था. ठीक है, सो लेट अस मूव अहेड नाउ. तो इसके ग्लोबल स्टेप्स क्या हो सकते हैं यार, ग्लोबल स्टेप्स से पहले मैं थोड़ा सा ये करके दिखा देता हूँ. तो लेट्स से वी हैव दिस g7 g3s. तो व्हाट विल आर लेट्स से नंबर जब मैं रिट्रीव करूंगा, तो आई विल से दैट पॉइंटर एज एन, इनिशियली 0, एंड द नंबर ऑफ एंड द पॉइंटर व्हिच आई एम यूजिंग टू इटरेट इन माय टी स्ट्रिंग, लेट्स से आई एम अज्यूमिंग एज जे, राइट? सो द फर्स्ट व्हेन आई एम एट दिस पॉइंट, इट विल बी एन इक्वल्स टू 0 एंड जे इक्वल्स टू 0, राइट? जब मैं जैसे ही आगे बढ़ूंगा, वन पॉइंटर अहेड, जे को मैं जैसे ही आगे बढ़ाऊंगा, सो इट विल से दैट जे हैज मूव वन पॉइंटर अहेड, बट एन इज नाउ पॉइंटिंग टू दिस नंबर, दिस न्यू नंबर व्हिच ही हैज गॉट, दैट इज 7. ठीक है, अब मैं जे पॉइंटर को फिर से आगे बढ़ाऊंगा, बट अब जे पॉइंटर जो है जे प्लस प्लस के फॉर्म में नहीं चलेगा, बट यूजिंग दिस नंबर, इट विल मूव यूजिंग दिस एन नंबर एंड दिस प्रीवियस जे नंबर, सो इट विल पॉइंट टू 8,
and what is I am doing nothing plus j equals to j plus n. ये बात आपको समझ में आ रही होगी यार कि जो भी नंबर मिला है उसको लेके हमें आगे बढ़ना है, राइट? ठीक है, तो ये 8 हो जाएगा. और ये क्या हो जाएगा कि सिंस वी हैव गॉट अ नंबर एंड द नेक्स्ट पॉइंटर पार्ट इज पॉइंटिंग टू अगेन अ लेटर, राइट? तो उस पॉइंटर को रीसेट कर देंगे हम यार, 7 को रीसेट करके वापस से 0 कर देंगे, राइट? क्योंकि ये जो 7 है ये ऑलरेडी हैंडल हो चुका है हमारे इस जे में. वी हैव ऑलरेडी मूव दिस न्यूमेरिक टाइम्स जे में, राइट? ठीक है यार. अब जब मैं इस पर आऊंगा, मैं इस पॉइंटर पर आऊंगा, मैं इस पर इस इंडेक्स पर आऊंगा, तो माय द न्यूमेरिक नंबर विल अगेन विल पॉइंट टू 3 एंड आई हैव टू मूव 1 टाइम्स अहेड. इट वाज 8, राइट? तो मैं जे प्लस करके आगे बढ़ूंगा, दैट इट विल बी 9, राइट? एंड देन अगेन जे पॉइंटर जो है अपने न्यूमेरिक वैल्यू को लेके आगे बढ़ेगा, सो इट विल इन दोनों का सम जो होगा वो यहाँ मूव हो जाएगा, एन प्लस 3 9 प्लस 3 12 एंड अगेन इट विल बी रीसेटेड टू 0, राइट? क्योंकि ये सिंगल डिजिट ही था और अगला जो कैरेक्टर आया दैट इज एक्चुअली एन अल्फाबेट, राइट? अगर ये नंबर होता, लेट्स से 3 होता, तो ये 3 बदल के यहाँ पर 33 हो जाना चाहिए था, राइट? इसी चीज़ को हमें हैंडल करना है यार. इसका मतलब है कि जब भी हम काउंट निकाल रहे होंगे, राइट, सो आई विल ऑलवेज डू दैट एन इज इक्वल टू एन स्टार 10 प्लस जो भी कैरेक्टर काउंट आया, लेट्स से CH माइनस 0, मैं इस तरह लिखूंगा, राइट? मैं ये नहीं लिखूंगा यार कि CH माइनस वो नहीं लिखना, CH माइनस ये नहीं लिखना, अरे यार 0, राइट? ये नहीं लिखना है यार, क्योंकि पॉसिबिलिटी है कि दो डिजिट एक साथ भी हो सकते हैं, ठीक है? तो मैंने यार इसका आपको ड्राइन भी करके दिखा दिया है ना, तो ये मैच हो जाएगा. ठीक है, तो मैं जब जी पे था तो मैं इसको मैच करा दूंगा इस एस वाले से और मैं इसको मैच करा दूंगा टी वाले से, राइट? अगर ये मैच नहीं किया तो यू नॉट मूव इट, बट यू कैन सी दैट इट हैज मैच, तो यू मूव अहेड, राइट? सिमिलरली मैं यहाँ पर हूँ, ये तो 7 था, ये जी पॉइंटर है, राइट? तो मैं इसको किससे मैच कराऊंगा, मैं 0, 1, 2, 3, 4, राइट? तो मैं यहाँ पे E2 और S8 को मैच कराऊंगा. आप देख सकते हो ये अपना सेकंड इंडेक्स हुआ कंप्रेशन स्ट्रिंग का और ये अपना 8 इंडेक्स हुआ, बिल्कुल सही बात है. T2 और S8 को मैच कराऊंगा, ये नंबर है, कोई मैचिंग नहीं होगी. सिमिलरली यहाँ के लिए यहाँ पे T4 जो कि इसकी एक्चुअल इंडेक्स है और S12 मैच होएगी, और अगर मैच नहीं होता तो विल जस्ट से रिटर्न फॉल्स एंड यू कैन सी that this is the 4th index and this is the 12th index जिससे मैच होना चाहिए. सो वी आर गोइंग एट द सेम पेस एंड एट द सेम पेज. ठीक है, नाउ पॉज दिस वीडियो हियर, यू हैव गॉट अ वेरी गुड आइडिया, डू अ ड्राइन फॉर योर सेल्फ. जैसे मैंने एक के लिए किया, आप दूसरे टेस्ट केस के लिए भी कर सकते हो, है ना? एंड ट्राई टू कंप्लीट द कोड, राइट? ठीक है, ओके. सो आई होप यू आर एबल टू डू समथिंग, इधर यू हैव रिटन सूडो कोड और एनीथिंग यू हैव रिटन. तो मैं चलो अब सूडो कोड से ट्राई करता हूँ, शुरुआत करता हूँ. तो मैं सबसे पहले किस में मूव करूंगा यार, मैं मूव करूंगा अपने कंप्रेशन स्ट्रिंग में, राइट? सो आई विल से दिस विल बी माय फॉर लूप, राइट? व्हाट आई विल डू, देयर विल बी टू केसेस फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड उससे भी पहले यार मैं आई प्लस प्लस के साथ साथ मेरे को हर बार एक जे प्लस प्लस भी करना पड़ेगा, राइट? बिकॉज जे इज द पॉइंटर टू चेक विथ आर ओरिजिनल स्ट्रिंग, राइट? विथ OT, तो मुझे हर बार जे प्लस प्लस भी करना होगा. इन द मीन टाइम आई हैव टू डू वन मोर थिंग, दैट इज जे इक्वल्स टू जे प्लस एन, राइट? जब भी मैं एक न्यूमेरिक डिजिट इनकाउंटर करूंगा, राइट? तो चलो भैया सबसे पहले हम न्यूमेरिक डिजिट इनकाउंटर करने वाले को केस को लिख लेते हैं. तो मैं एक CH में लेट्स से मैं स्टोर कर लेता हूँ T.char@i. मैं इसको चेक कर लूंगा यार ये CH जो है वो हमारे न्यूमेरिक रेंज में लाई करता है कि नहीं, और वो चेक करने का तरीका ऐसा लिख सकते हैं, इज लेस देन इक्वल्स टू, इसको कैरेक्टर में डाल दो, लेस देन इक्वल्स टू 9. अगर ऐसा है then store that number. So I will write it at n equals to n star 10 plus ch minus 0. And initially n will be pointing to 0 and j will also be pointing to 0. Right? ये n star 10 पता है क्यों किया यार, मैं दो digit अगर आ गए तो उसको handle करने के लिए किया, ठीक है? और since ये j जो है हम already plus plus कर रहे थे, वो one base indexing में चला जाएगा, तो हम उसके लिए कर देंगे j minus minus, ठीक है? ठीक है यार, दूसरा हमारे पास होगा एक else case. Else case में हम क्या लिखेंगे, else case में हम यही करना होगा कि else का मतलब है कि we may have encountered a numeric digit in our previous iterations, right? तो सबसे पहले तो आप उसको लेके आओ, इक्वल टू j plus n करो, जो हमने यहाँ पे कर रहे थे. यहाँ पे देखो, जब इस pointer पे थे तो comparison तो करना पड़ेगा ना, like ये alphabet actually में alpha, ये g alphabet जो है दोनों से present है नहीं, but ये जो second index है ये तुम T2 से उठा सकते हो, ठीक है? but वो index जो original string में present है वो हमें पिछले numeric character से ही उठाना पड़ेगा, है ना? That is j equals to j plus n के लिए,
है ना, तो वही मैं किया हूँ यहाँ पे. एल्स पार्ट में यू हैव टू डू जे इक्वल्स टू जे प्लस एन, चेक दैट इफ टी ऑफ आई इज नॉट इक्वल्स टू एस ऑफ जे. इफ अगर ऐसा है, अगर वो मैच नहीं कर रहे हैं एट एनी पॉइंट, आई विल से रिटर्न फॉल्स, दैट खत्म करो, कोड को खत्म करो. द एक एक इंस्टेंस ऐसा मिल गया जहाँ पे द कैरेक्टर्स आर नॉट मैचिंग, तो नो नीड टू चेक फॉर द, ठीक है. तो ये तो इसके लिए हो जाएगा यार, ये हो जाएगा इसके लिए. और ये else part यहाँ खत्म भी हो जाएगा, ठीक है. दिस दैट्स द केस. लास्ट में इफ देर इज लाइक, इफ ऐसा हुआ कि सब कुछ सही जा रहा है, सब कुछ सही जा रहा है, राइट, बट ऐसा हो गया कि लेंथ बड़ा था, राइट. जैसे कि मैं अगर इसी केस में आपको समझा दूँ, वो लास्ट केस कि लेट्स से एस के बाद टी भी था हमारे पास, ठीक है, टी भी था हमारे पास, और जो कंप्रेशन स्ट्रिंग है वो बस यही दे रखी थी G7G3S, राइट. तो आप देख पाओगे यार, यहाँ पर जब मैं पहुंच जाऊंगा यहाँ पर, तो जे विल बी एक्चुअली पॉइंटिंग टू दी लेंथ ऑफ ओटी, है ना, अगर सब कुछ सही है तो, सीटी अगर ओटी में कन्वर्ट हो सकता है तो. लेकिन आप देख सकते हो यहाँ पे एक अल्फाबेट एक और है, तो लास्ट में को चेक करना पड़ेगा कि जो जब सीटी स्ट्रिंग में कंप्रेशन स्ट्रिंग में इटरेट किया, तो वो जो जे पॉइंटर आया, इफ इट इज इक्वल्स इक्वल्स टू लेंथ ऑफ दिस स्ट्रिंग, राइट, तो वो भी एक फैक्टर हो गया है. तो उस केस में हम करेंगे रिटर्न व्हाट, रिटर्न ट्रू, राइट. और अगर ये नॉट इक्वल्स टू हो गया, लाइक लेंथ ऑफ दिस जे, जे पॉइंटर जो यहाँ से पॉइंट कर रहा है, अगर वो इक्वल्स टू नहीं हो जाए लेंथ के, राइट, और यहाँ से मैं दो केस ऐसे लिख देता हूँ, जे इज नॉट इक्वल्स टू, जे इज नॉट इक्वल्स टू लेंथ ऑफ दिस ओटी, ओटी क्या है, मैं ऐसे लिख देता हूँ, लेंथ ऑफ ओरिजिनल स्ट्रिंग, राइट, ओरिजिनल स्ट्रिंग, हाँ. तो इस केस में हमें करना होगा कि आंसर पॉसिबल नहीं है, रिटर्न जीरो और रिटर्न फॉल्स, राइट. तो मैंने आपको यार पूरा सूडो कोड ही दे दिया है कि कैसे लिखना है. नाउ ट्राई फॉर योरसेल्फ फॉर एटलीस्ट 5 to 10 minutes, और इस पर आप कोड करने की कोशिश करो अपने एडिटर में, और फिर हम वापस मिलते हैं, ठीक है. ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट द कोडिंग सेक्शन. अभी 11 minutes ही हुए, तो मैं स्केलेटन लिख देता हूँ, फिर मेन लॉजिक लाइव कोड करेंगे, ठीक है. और वन मोर थिंग यार, जो मैंने ड्रायन में आपको दिखाया था यहाँ पे, कि जब भी एक अल्फाबेट आ रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो एन जो है वो अब एक न्यूमेरिक डिजिट पे पॉइंट नहीं कर रहा है, तो हम उसे रीसेट कर दे रहे हैं जीरो पे, राइट, रीसेट कर दे रहे हैं जीरो पे. तो इस कोड में एक चीज और लिखेंगे यार, बिफोर एंडिंग द एल्स पार्ट, आई विल ऑल्सो से दैट एन इक्वल्स टू जीरो, एंड दिस इज नथिंग बट सिंस द करंट लेटर और लेट्स से करंट कैरेक्टर इज लेटर, राइट, एंड इट्स नॉट न्यूमेरिक, तो हमें न्यूमेरिक पार्ट को, क्योंकि एन जो है वो न्यूमेरिक पार्ट को डिफाइन करता है, राइट, तो न्यूमेरिक पार्ट को रीसेट करना होगा, न्यूमेरिक पार्ट रीसेट, ठीक है. तो चलो अब कोड पे चलते हैं यार. तो मैंने यहाँ पे स्केलेटन लिख रखा है पहले से, दो पॉइंटर्स हमें चाहिए, है ना. दिस एन इज नथिंग बट टू मेंटेन द काउंट ऑफ न्यूमेरिक, दिस इज फॉर द न्यूमेरिक पार्ट, राइट, एंड दिस इज फॉर द इंडेक्स टू बी कंपेयर्ड विथ ओरिजिनल स्ट्रिंग. फॉर ओरिजिनल स्ट्रिंग आई एम राइटिंग ओएस, ओके, ठीक है. फॉर लूप चलाएंगे यार, टी में जाएंगे, है ना, वही ब्रूटली जो मैं देखा, जो मैं ड्राइंग किया था यार, इसलिए फॉर लूप चाहिए. कैरेक्टर को फर्स्ट कैरेक्टर को स्टोर कर लिया ताकि बार बार लिखना ना पड़े टी डॉट कैरेट आई, ठीक है. एक इफ एल्स होगा जिसमें न्यूमेरिक पार्ट आएगी, एक एल्स पार्ट होगा जिसमें लेटर वाला पार्ट होगा. तो मैं यहाँ लेटर पार्ट लिख देता हूँ, ठीक है. चलो अब इसको कोड करना शुरू करते हैं. तो अगर हमारे पास न्यूमेरिक पार्ट है, तो हमें उसे स्टोर कराना होगा, राइट. तो मैं उसके लिखूंगा कि n इज इक्वल्स टू n स्टार 10 प्लस th माइनस ओ. th माइनस ओ नथिंग कि वो यार उस कैरेक्टर का न्यूमेरिक वैल्यू तुम्हें रिट्रीव करके दे देगा, ठीक है. एंड वाई n स्टार 10, बिकॉज ऑल्सो हैंडलिंग द नंबर विच हैज ग्रेटर देन वन डिजिट, वन डिजिट नंबर को है हैंडल कर रहा है यार, ऐसा नंबर जिसमें एक से ज़्यादा डिजिट हो, ठीक है. तो जैसे 77 था, तो इंस्टेड की आई मूव 7 times एंड 7 times देन आई हैव टू मूव 77 times क्यूमुलेटिवली इन दैट इन माय ओरिजिनल स्ट्रिंग, ठीक है. ठीक है, तो ये हो गया यार अपना वो वाला पार्ट. और सिंस वन बेस्ड इंडेक्सिंग को फॉलो हो रहा है, तो हमें एक जे माइनस माइनस करना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि लास्ट में हम जे प्लस प्लस कर रहे हैं हर बार, राइट. ठीक है, एल्स पार्ट में क्या होगा, कुछ नहीं, हम जिस नंबर से आगे मूव कर रहे हैं वो हमें लिखना होगा जे इक्वल्स टू जे प्लस एन. हमें चेक करना होगा कि इफ माई करंट कैरेक्टर एट जे, राइट, इज नॉट इक्वल्स टू माई करंट कैरेक्टर ऑफ कंप्रेशन स्ट्रिंग एट आई. अगर ऐसा है तो पॉसिबिलिटी नहीं है, राइट, मैं वो लिख देता हूँ. तो मैं करें सी एच इज नॉट इक्वल्स टू वॉट एस डॉट कैर
एट क्या एट जे. अगर ऐसा है तो आई विल से दैट द आंसर इज नॉट पॉसिबल एंड जस्ट रिटर्न जीरो फ्रॉम हियर, स्टॉप द कोड, राइट. और एल्स अगर ऐसा नहीं है, राइट, सिंस दिस इज एन अल्फाबेट, तो हम हमेशा अपने न्यूमेरिक पॉइंटर को जीरो सेट कर देंगे, राइट. और जो जीरो रीसेट किया हमने, वो थिंग एक्चुअली क्यों रीसेट किया, सेवन से जीरो इसलिए रीसेट किया कि ये जो सेवन है वो एक्चुअली इस जेथ पॉइंटर ने हैंडल कर लिया, बिकॉज सेवन प्लस वन एट ऑलरेडी हो चुका है, राइट. तो नेक्स्ट टाइम इफ आई डू जे जे प्लस एन, तो ऑब्वियसली बात है इसको जीरो होना पड़ेगा, राइट. और न्यू पॉइंटर को बस लेना पड़ेगा इनके, ठीक है. ठीक है, तो आई होप दिस इज करेक्ट टू यू. एंड लास्ट पार्ट यार, जो हमने करना था, जो मैंने बताया था कि गीक्स प्रोजेक्ट में लास्ट में लेट्स से टी हो, तो उसको कैसे हैंडल करेंगे, राइट. जब लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग जो है, और ये कंप्रेशन स्ट्रिंग जो लेंथ दे रहा है वो डिफर कर जाए, राइट. तो कंप्रेशन स्ट्रिंग की लेंथ कहाँ से निकल गई थी, जे को जे प्लस वन, तो हमें एक लास्ट टाइम भी करेंगे, ये करना पड़ेगा, बिकॉज फॉर द लास्ट इटरेशन वी आर नॉट डूइंग इट, राइट. लाइक फॉर द लास्ट इटरेशन वी आर डूइंग इट, बट फॉर द लास्ट कैरेक्टर वी आर नॉट डूइंग इट, राइट. तो मैं इसे चेक कर लूंगा यार कि इफ इफ जे इज नॉट इक्वल्स टू वॉट एस डॉट लेंथ, अगर ऐसा है देन द आंसर इज नॉट पॉसिबल, दैट इज अगेन रिटर्न जीरो, और अगर ऐसा नहीं है तो रिटर्न वन, इट क्यू आर वी आर गुड टू गो हियर, राइट. सो लेट्स कंपाइल एंड रन. एंड इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी यार, इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ओ ऑफ टी हो जाएगी, है ना, क्योंकि हम बस फॉर लूप यूज कर रहे हैं, बाकी सब ओ ऑफ वन का टास्क है. एंड ओ ऑफ टी, तो हमारा आउटपुट एक्सपेक्ट आउटपुट मैच हो गया है. And O of T is nothing but 10 power 6, which is definitely less than 10 per 8. So if I hit the submit button, it would definitely get submitted. But again, मैंने इस कोड का ड्राई रन नहीं शो किया यार, मैंने इंट्यूशन बताया और मैंने कोड लिख दिया. तो मैं इसका एक बार आपको ड्राई रन भी शो कर देता हूँ कि ये कोड एक्चुअली आई कोस टू जीरो आई कोस टू वन के लिए कैसे काम कर रहा है, ठीक है. वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, तीन चार मिनट और, बट ठीक, ट्राई टू बेयर विद मी. तो चलो साथ में करते हैं यार. मैंने आई कोस टू जीरो के लिए लिख दिया जे इक्वल टू, क्योंकि ये कैरेक्टर था, तो हमें जे को से जे प्लस वन के एक ऑर्डर मूव करना होगा. एंड चूंकि हम ये फर्स्ट इटरेशन है, तो जे और एन दोनों भी पॉइंटिंग टू जीरो होगा. सिमिलरली मैंने चेक लिया कंप्रेशन ट्रेन का जो अपना करंट आई है, दिस इज आई, राइट, आई, दिस इज आई, और हमें चेक करना है ओरिजिनल स्ट्रिंग के जे से, राइट. तो अगर ऐसा है कि अगर ऐसा नहीं है तो वी हैव टू स्टॉप, बट यू कैन सी दैट जी इज इक्वल टू जी, और क्योंकि ये अल्फाबेट था, देन वी हैव टू रीसेट आवर न्यूमेरिक पॉइंटर टू जीरो, और जे को एक पॉइंटर आगे बढ़ाना पड़ेगा, राइट, क्योंकि अब हम नेक्स्ट इटरेशन को देखने जा रहे हैं, ठीक है. तो फॉर आई इक्वल्स टू वन के लिए तुरंत से देख लेते हैं यहाँ पर क्या होगा यार, कि दिस इज अ नंबर, राइट. सो दिस इज अ नंबर विच इज सेइंग दैट आई एम सेवन. सो व्हाट आई विल डू दैट आई विल अपडेट इट, एन इक्वल्स टू एन स्टार टेन, सो इट विल बी प्लस प्लस ये जो नंबर है दैट इज सेवन, राइट. तो इट विल, एन जो है वो इनिशियली जीरो था, राइट, सो इट विल बी सेवन, राइट, इट विल बी सेवन. अब क्या होगा कि हम जो है जे जो ऑलरेडी वन जा चुका है, राइट, बट तो ये तो एक्चुअली जीरो बेस इंडेक्सिंग को हमें फॉलो करना है, सो इट विल बी डू जे माइनस माइनस दैट इज जीरो, राइट. एंड देन राइट, एंड जब ये इटरेशन कंप्लीट हो गई तो हमें एक जे प्लस प्लस भी करना होगा, राइट, सो इट विल बी अगेन पॉइंटिंग टू वन. लेट्स सिमिलरली आई क्वेश्चन टू के लिए हम देख लेते हैं. आई क्वेश्चन टू के लिए हमारा जो कैरेक्टर है वो है जी, राइट. तो उसके लिए हमें अब जे को जे प्लस एन के पॉइंटर से मूव कराना होगा, सो इट विल बी नथिंग बट वन प्लस सेवन दैट इज एट, राइट. और अब चेक होगा एस ऑफ S of J check hoga and T of I check hoga. T of I is nothing but G, but S of J, S of 8 is also pointing to G, right? The characters are equal. So we will move forward now. But since this was an alphabet, so I will update my numeric pointer to 0 and then J++. Since we're moving to the next iteration, right? And J++ will be nothing but the previous J that was 8 and it will do 8 plus 1, 9, right? So I equals to 2 khatam ho gaya yaar. Let's do for second last iteration. I equals to 3 ke liye, we have the numeric character as 3. N will be updated as n star 10 plus 3, right? N is pointing to 0 in the previous iteration. It will be 3 here, right? We will do j minus minus, that is the previous j minus 1, that is 8. And j plus plus again, because we are moving to the next iteration, that will be pointing to 9, right? For I equals to 4, we will do again something, but theek hai, ek second. So I equals to 4 ke liye dekh lete hain. I equals to 4 pe hamara kaun sa character hai? It is S, right? It's an alphabet character. So I will again move my j equals to j plus n pointer, and I will move with the previous j plus 3, that is it will be pointing to 12, right? And as you can see, iska comparison last pointer se hi hone wala tha, right? So we are moving in the right direction. Ye comparison kis se hoga? S of j se hoga and t of I se hoga, right? T of I is nothing but s, and s of 12 is nothing but s, right? So ye cheez bilkul match ho rahi hai yaar. And then from here, it will stop the iteration, because we have already reached the last pointer of our compression string, right? And J will be pointing to
हम इस पॉइंटर के लिए स्पेसिफिकली जे प्लस प्लस करेंगे, दैट इज 13, एंड सिंस दिस वॉज एन अल्फाबेट आई विल अगेन पॉइंट इट टू एन टू जीरो. अब वो वाली केस है यार जब मैं आपको लास्ट में बताया था, ठीक है, वो मैं बताता हूँ कोड में कैसे रन कर रहा है. तो जे जो है वो 13 पर है, राइट, एंड द प्रीवियस एन इज पॉइंटिंग टू 3, राइट. आफ्टर द होल इटरेशन ये अगर अगर हमने फिर से किया एक बार जे को से जे प्लस एंड दैट इज 13 प्लस 3 दैट इज 16, राइट. सो इफ यू सी दैट वन सेक, सो द एन वॉज अपडेटेड टू 0, राइट. सो इफ यू सी इफ आई डू जे को से जे प्लस एंड 13 प्लस 0, इट विल बी पॉइंटिंग टू 13, राइट. एंड यू कैन सी दिस इज नथिंग बट द string of the length of original string. So that is why I am checking at the last that whenever we are j is not equal to that, then they have to return 0, else return 1. Now let us submit the code, and since the constraint is for 10 past 6, so it will definitely get submitted. So let's see for ourselves that our code and the logic are on the same page or not, and then we will end this video. So that is it, I guess. So great, yaar. So ye code submit ho gaya. So that's great. Few last thing, that's my DSA repository. You can start and probe to get help with the source code. You can always connect me on LinkedIn and Insta for any doubts and guidance. Use the comment section here to ask your doubts constructively, right? And let us meet in the next beauty streak of day 128. Till then, bye bye. Take care. Keep learning and keep going. Bye bye.